गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम अगेन टू चैनल। सो कल बना ये वार्डरोब पूरा, ये देखो। और क्या बना, ये हेड, बेड का हेड होता है। तो ऐसा है सीन। आज बनेगा किचन। सो चलते अभी नहाते हैं और जाते हैं ऑफिस। और बज रहा है सुबह के 10:15। बाबू ओ ओ लो बादाम खा लो, खा लो, खा लो। नहीं खाएगा, जान लो, खा लो, मत डालो कान में पगलू। खाने में डालो। क्या मैं एक प्लेट का 1 बज रहा है, मैं आ गया ऑफिस में, बाल एकदम बिखर गया है। और ये देखो 1 टीवी, 1 टीवी 3 टीवी हार्ड डिस्क मंगाए हैं। अब इसमें लगा दूंगा तो ये और थोड़ा सा स्टोरेज बढ़ जाएगा इसका। तो अभी स्विच ऑफ किए हैं, उसको लगा के अपग्रेड कर लेता हूँ और बाकी सब बढ़िया है। आई होप यू गाइस आर वेल। बस ऐसा ही है, घर का काम ज़्यादा हो रहा है इसलिए मेरे को भी टाइम नहीं मिल रहा है यहाँ पर आने के लिए प्रॉपर। फिर भी आ जा रहा हूँ। पैसा अरेंज करना है बहुत सारा आज। इसके अंदर मैं स्कैनर डाल रहा हूँ, जो मुझे हेल्प करना चाहता है कर सकता है। गिर गिर के भी कितना गिरा जाए, तो पहले गिरा ना जाए, पहले ये लगा दिया जाए इसके ऊपर। सो अभी मैंने इसको से जुगाड़ करके बांध दिया है रस्सी से, क्योंकि मेरे पास क्लिप था नहीं। पर ठीक है, चालू होना चाहिए। जुगाड़ तो कर दिया है, चालू कर दिया। नहीं अब तक तो रहेगा ही, शायद भेज दो ना किसी को। ओह, चालू हो गया। कॉम्प्लेक्स में देखा, जुगाड़ बहुत ज़्यादा आपको बेनिफिट पहुंचाता है कभी कभी। हाँ ठीक है। तो अभी मैंने 1 टीबी अपग्रेड कर लिया है। 500 GB है अपना SSD। शाम को विजिट भी कर लिया, काम हो गया। वहीं से मेरे एक दोस्त का जोड़ा भी बुक कर लिया। सो गाइस 8 बजने वाला है, मैच चालू है आज RCB और लखनऊ। चलते घर पे, बहुत लेट हो चुका है। आगे का मैच वही देखेंगे और जिम भी जाना है। चेहरा बहुत ज़्यादा थक गया है मेरा। सो भाइयों और बहनों, अब आपको देखने को मिलेगा मोड ऑफ व्लॉगिंग। और आप लोग नए हो तो सब्सक्राइब कीजिए और लाइक कीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए गाइस। बाकी आज थोड़ा लेट हो गया घर पे जाने के लिए। मुझे काम रहता है तो अच्छा लगता है मुझे भी। दिल को अरे सिग्नल है नहीं मिला, बाबा हट पे। ये वैगनर का नंबर मुझे याद रहेगा। हाँ साला, तेरी की क्या ही गाड़ी चला रहे भाई साहब, सबको जल्दी है ऐसा लग रहा है। ना गलत हो रहा है यार, इतना हॉर्न। टैक्सी वाला कौन है बे? अरे गाड़ी में पेट्रोल भी भरा ना, मगर आज नहीं भराऊंगा, कल भराऊंगा। आज मूड भी नहीं है और पैसा भी नहीं है। मचा ले धूम, मचा ले धूम, मचा ले धूम। जिम भी जाना है यार,
अरे आंटी फोन रख दो। तो वन साइड बैठी आंटी फोन भी यूज कर रही है। शाबाश इंडिया शाबाश। आज ये ब्रिज का लाइट बंद है। साले क्या गाड़ी चला रहे हैं, डायरेक्ट चला रहे, स्लो हो जा रहा है। अरे रे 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 रे। ये मैंने क्या कर दिया? निशा मेरे साथ ऐसा क्यों? और क्या बात है? यहाँ पर क्या बना जो बन तो गया कृषा का बोर्ड पढ़ने के लिए। कृषा यहाँ पे लिख सकती है, पर अभी ये भी चेंज होगा, इसमें भी कुछ बनेगा। अभी जब बन जाएगा तो दिखाऊंगा। वाटर पूरा रेडी है, तो पहले नहा लेता हूँ और जिम जाता हूँ, फिर मिलता हूँ आप लोग से। सो गाइस घर पे पहुंच गए। आज जिम गया था इससे अपनी KTM से, मस्त दिख रही है। चलते हैं घर पर। कोको कोला स्लशी बहुत सही।